जो चोर पुष्पा भाई की चंदन की गाड़ी की चोरी करके ले जाते हैं, आज उस गाड़ी का पापड़ी बनेगा। आओ देखते हैं दोस्तों, कौन सी गाड़ी चोरी की लगती है। दोस्तों, यही पुष्पा भाई की गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक, फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को वीडियो शेयर करना होगा। और मेरे बेटी जाते जाते कमेंट में जय मां सरस्वती लिख दो। और लास्ट में इस चंदन वाली गाड़ी का तो पापड़ी बना दिया।